अरे बाप रे बाप, ये स्टार फिश तो मेरे मुंह के अंदर चला गया और अब तो ये बाहर भी नहीं निकल रहा। अब क्या होगा? हाँ रुको दोस्तों, एक आइडिया। सबसे पहले मैं इस संतरे को तोड़ लेता हूँ और आगे जाके थोड़े से पत्ते तोड़ लेता हूँ और अब मैं इस संतरे को काट कर इसका रस ढक्कन में निकाल लेता हूँ। और दोस्तों तब तक आप लोग मुझे बताइए कि अगर एक तरफ आपके पापा हैं और दूसरे तरफ आपकी चाचा है तो आप सबसे ज्यादा किसे प्यार करोगे? अगर पापा से प्यार करोगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरी तरह अपने पापा चाचा दोनों लोगों से प्यार करोगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद अपने पापा चाचा के लिए कमेंट में एक लाल दिल जरूर भेज दीजिएगा ताकि सभी को पता चले आप अपने पापा चाचा से कितना प्यार करते हैं। और दोस्तों अब ये स्प्रे बन गया है। अब मैं इस स्प्रे को मैं अपने मुंह में लगा लेता हूँ और तब तक ये बाहर निकल जाएगा।